Hi student, look, today we are going to start with our next topic. It's our introduction to trigonometry. Today we are going to start with our next chapter. It's maybe chapter number 8, and we are going to discuss with our trigonometric concept there. Actually, all of you know that what is the meaning of trigonometry? Trigonometry in we are going to take in Greek alphabet. And trigonometry is what? It's a mix from three words: tri plus gon plus metri. Tri, it's mean three; gon means sides; metrons means measurement. The main concept about that in this topic, we are just going to be read about what? Yeah, there is the whole thing is about a measurement of sides and the angles of a triangle. And basically, in this concept, we are not going to be look when we are going to talk about a triangle there. Then there is a so many types of triangles on the basis they having a three. It's called on the basis of their sides. It's having a scalene triangle, like then isosceles triangle, equilateral triangle, right? Then on the basis of angle, it's a acute angle, obtuse angle, and right angle triangle. Then basically this concept of what we have to be read in this trigonometry. The basically the whole concept is comes from what? Yeah, it's from a part of our spherical trigonometry there, but as a part of your view, we are just going to be talking about the basic concept of trigonometry. That's why it's named as introduction to trigonometry. In this way, first of all, we are going to be learn about what? Yeah, we are going to learn about its 6T ratios there. Then we are going to discuss one by one our six T ratios. And before going to be this topics of we are going to aware that our 6T ratio. Then first of all, we are going to discuss with some basic concept. You have to be clear about its angle concept. You have to be known about the concept that what is our positive angle, what is our negative angle. This is our initial side, this is our terminal side, and the measures between this initial to terminal side. In which direction? In anti-clockwise direction. Then our this the measures between this initial and terminal side is called our positive angle. If we have a initial this and B prime is our terminal side, then this angle is known as our negative angle. Look, then we have to be clear about the concept of positive angle, negative angle. Then after that, we have to be known about that. Look, we have read here the 6T ratios. It's the whole about is what? The whole concept is about, this is our right angle triangle, right angle at B. The whole concept is about, yeah, we are going to discuss our 6T ratios on the basis of acute angle triangle. Look, if we have a angle B is 90 degree, then what about angle A and C? The measures of angle A plus C is what? It's a 90 degree. Means angle A is our less than 90 degree, also angle C is our less than 90 degree. Means both are acute angle, both A and C are acute angle. Then we are going to find out what we are going to discuss our basics of trigonometric ratios of an acute angle of a right angle triangle. Okay, beta. Then when we discuss about angle A, then the side opposite to our hypotenuse, opposite to our right angle is known as hypotenuse. This is our hypotenuse, and the angle which we measure, the side opposite to the measure's angle, is our perpendicular, and the rest side is our base. We denote our base by B, hypotenuse by taking H, and perpendicular by P. Then, now we are going to define our, look, first of all, before we are going to define our 6T ratios, we are going to define when we are going to be measures about and this angle C there. When we are going to measure about this angle C, then in this case, our this base is called perpendicular, and this is hypotenuse, and this changes to what? Base. Then you have to be sure about which from which angles you are going to measure to find out our T ratios. Then first of all, we are going to define our certain ratios.
involving the sides of a right angle triangle as called trigonometric ratios. What is our trigonometric ratios? If somebody asks you what is our trigonometric ratios, then what is it? It's a certain ratios involving the sides of a right triangle is called our trigonometric ratios. Then we are going to find our first ratio is known as sine. We are going to measure about our angle A. Then we have a first ratio is sine of A, written as sin A, is given by the ratio of perpendicular to the hypotenuse. Second one is what? It our cosine A, written as cos of A. It's our base to the hypotenuse. Third is what? Tangent of A, abbreviated at tan A. It's what? Perpendicular upon base. Fourth is our cosecant of A, written as cosec A, is what? Base upon perpendicular. Then we have secant of A, written as sec A, is what? Sorry for that, it's my apology to you. Our cosec is what? It's a ratio of hypotenuse is to perpendicular. Then we have secant of A. Sec A is what? Hypotenuse upon base. And 6 is our what? Cotangent of A, written as cot of A, base by perpendicular. In this is our 6th ratios. What we have? First sine A, it's what? Perpendicular upon hypotenuse. Cosine A, base upon hypotenuse. Tangent of A, perpendicular upon base. Cosecant of A, cosec A is what? Hypotenuse upon perpendicular. Second A is what? Written as sec A, hypotenuse upon base. And last is cot of A, is base upon perpendicular. Then this is our basic 6T ratios. You have to be kept in your mind. Okay, beta? Now, this is our basic T ratios. Now, on this basis of the basic T ratios, we have defined that, you have seen that, the must is what? We have three things, P by S, B by S, and P by B. You have to be learn these three T ratios, and we are going to see that other three are, look, this other three are the reciprocals of respective of this. Just look, cosec A is hypotenuse upon perpendicular. What you look that? Yeah, it's a reciprocal of sine. You can also say that that sine is reciprocal of cosec. Look, sec A. Sec A is hypotenuse upon base. This is base upon hypotenuse. Our sec A is what? Reciprocal of cos A. Cotangent is base upon perpendicular. Tan base perpendicular upon base means these are reciprocals. Then look, we are going to be next relationship between these T ratios. What we see there is sine and cosec is reciprocal to each other. Sine is equal to 1 by cosec A, or we can say that sine A into cosec A equal to 1. Okay, beta? This is our relationship between sine and cosec. Also, we see that cos of A is equal to 1 by sec A. This means cos A into sec A is equal to 1. This is our second relationship. This is our first relationship. This is our second relationship. What we see that tan of A is equal to 1 upon cot A, or cot A is equal to 1 upon tan A. These are reciprocal to each other. That means tan A into cot A equal to 1. What we see that? This is our third. Then we have seen that the relationship, there are three relationships between this ratios, is that sine A and cosec A is reciprocal to each other. What do you see that? The sine A and cosec A is reciprocal to each other. The multiplication of sine A into cosec A is equal to 1. Then we see that cos A is reciprocal to sec A, means sec A is also reciprocal to cos A, and their respective multiplication is equal to 1. Then we seen that tan A is reciprocal to cot A. Other words, cot A is reciprocal of tan A, and their respective multiplication is what? It's equal to 1. Now look, what we see that till now we have seen that our 6T ratios, and then we have seen that the relationship between
these 6 T ratios, then please you better get through all this formula, and then you have to learn this formula. लुक देखो अभी हम लोगों ने बेसिक्स देखी अपनी सिक्स रिलेशनशिप देखी इनकी कुछ अब कुछ रिमार्क्स हम देख लेते हैं वहाँ पे जो आपको नोट करने हैं वो जो बातें आपको लर्न करनी है वो ये आपको ये समझना पड़ेगा जो साइन है इज व्हाट इट्स अ वन सिंबल ओनली दैट दिस इज साइन है दिस इज अ कंप्लीट सिंबल देयर इट्स रिप्रेजेंट डिफरेंट एंगल देयर We cannot write down it as a sign and A. We cannot take a space between this sign and A there. Okay, beta? It's a, actually it's a what? It's our symbol. It does not any meaning that it is a multiplication of sign or A there. And you have to be first remark that this is what sign is. It's sign of angle A. We are talking about the what? Sign ratio of angle A. It's not meaning that. It's a sign into something A there, and you have to be kept in your mind that it's not a it's a complete one symbol there. Second, all T ratios are represent a real number. What if we have all T ratios are a real numbers? आपके ratios हैं वो real number को देंगे, ठीक है? ये अपने मार्क्स पे रखिएगा. दूसरी चीज जो आपको दिमाग में रखनी है इफ यू राइट डाउन सम साइन स्क्वायर थीटा इट्स मीन इट्स अ साइन थीटा होल स्क्वायर ठीक है बेटा ये आप रखेंगे दिमाग में ठीक चौथी चीज ये वन बाई साइन ए इट्स नॉट मीनिंग आपने पढ़ा कि वन बाई एक्स टू एक्स इनवर्स एंड इट्स वी कैन नॉट राइट साइन इनवर्स ए अभी हमने पढ़ा बेटा क्या देखा कि जो रेसिप्रोकल ऑफ साइन है क्या है इट्स इक्वल टू कॉस ए के तो आपको ये भी माइंड में कैप्ट रखना है आप इनवर्स कॉन्सेप्ट पे नहीं जाएंगे कि आपका रेशियोज आपके पास रेशियोज है 2/3 को हम 3/2 इनवर्स लिख सकते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे काम नहीं करेगा ये आपको दिमाग में रखना है ठीक बेटा वी हैव डिस्कस 4 रिमार्क्स देयर देन We have discussed the all six T ratios is about acute angle. हम यहाँ पे जो भी discussion कर रहे हैं T ratios के बारे में वो हमारा discussion किसके about है acute angle के about है ठीक है बेटा और क्या remarks करते हैं ठीक तो ये इतनी चीजें आपको अपने mind में रखनी है सारे बातों को नहीं नहीं अभी आप हम लोगों ने 60 रेशियोज देख ली रिलेशनशिप देख ली कुछ रिमार्क्स देखे देन यू हैव टू बी कैप्ट इन योर माइंड देन लुक अब इस बेसिक स्पेस इस 60 रेशियोज बेसिस पे प्रॉब्लम कैसे बनेंगे उसकी बात कर लेते हैं प्रॉब्लम की बात करते हैं तो जो वन ऑफ द बेसिक प्रॉब्लम इज दैट कि वो ये बनता है कि हमें कोई भी 60 रेशियोज में से कोई भी एक रेशियोज गिवन देन वी हैव टू फाइंड आउट अदर टी रेशियोज तो पहले बेसिक क्वेश्चन के साथ करते हैं कि हाउ कैन यू फाइंड आउट अदर टी रेशियोज तो द सपोज कि वी हैव अ गिवन ऑफ साइन इज इक्वल टू 3/5 एंड देन वी हैव फाइंड आउट अदर टी रेशियोज ठीक है बेटा क्या है हमारे पास एक टी रेशियो साइन दिया हुआ है इसके वैल्यू 3/5 दे रखी है देन वी हैव टू फाइंड आउट अदर टी रेशियोज तो कैसे करेंगे ऐसे किसी क्वेश्चन में जब हमारे पास किसी एक ट्रिग्नोमेट्रिक टी रेशियोज की वैल्यू दी हुई बेटा तो अदर्स टी रेशियोज को फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा पहले आप एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे ए की बात कर रहे हैं ये हमारा राइट एंगल एट बी हो गया साइन ऑफ ए अभी हमने क्या बात किया क्या साइन ऑफ ए रेशियोज के टर्म में इट्स व्हाट परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस की बात की बेटा अब इस ए के रेस्पेक्ट में ये हमारा परपेंडिकुलर है और ये हमारा बेटा हाइपोटेनस है
अभी रुको, मैंने हमने बात क्या किया कि ये रेशियोज है 3/5, तो बेटा रेशियोज है तो रेशियोज हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में होते हैं, जरूरी नहीं कि ये साइड हमारी 3 है और ये हमारी 5 ही हो, क्योंकि तो रेशियोज को हमेशा क्या रखते हैं बेटा, हमेशा हम सिंपल फॉर्म में रेशियोज रखते हैं। तो ये ट्राइंगल की साइड कुछ भी हो सकती है, 6/10 हो सकती है, 9/15 हो सकती है, 12/20 हो सकती है, क्या है हमें नहीं पता कि किस ट्राइंगल का एक्चुअल साइड्स ऑफ ट्राइंगल क्या थी, वी कैन नॉट श्योर अबाउट दैट। तो अभी हम क्या लेंगे, सिंस इट्स अ रेशियो देन वी आर गोइंग टू टेक अ पी, परपेंडिकुलर इज 3 के, हाइपोटेन्यूज इज एज अ 5 के। ठीक बेटा, समझाई मेरी बात, 3 के 5 के ले लिया। अभी ये राइट एंगल ट्राइंगल है, दो साइड्स पता है, एक साइड अननोन है, क्या अप्लाई कर सकते हैं बेटा उस पर? यस वी कैन अप्लाई, अभी हमने ट्राइंगल चैप्टर पढ़ा, जहाँ पर हमने लास्ट टॉपिक सॉरी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ा, उससे पहले ट्राइंगल पढ़ी थी, तो हमने क्या देखा कि हम लोगों ने पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया राइट एंगल ट्राइंगल पे, तो हमें दो साइड्स पती है यहाँ पे AB, नाउ बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ AB एज इट्स व्हाट, हाइपोटेनस स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर स्क्वायर, मीन्स 5K होल स्क्वायर माइनस 3K स्क्वायर। तो आपको पाइथागोरस थ्योरम यूज करके पहले अननोन साइड की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, इट्स 25K स्क्वायर माइनस 9K स्क्वायर, देन वी हैव अंडर रूट 16K स्क्वायर, देन वी गेट द वैल्यू ऑफ AB इज व्हाट 4K। अभी हमारे पास बेटा AB की वैल्यू आ गई 4K। नाउ लुक, अब बोर्ड में देखिए आप कि हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल है, तीनों साइड्स में पता है, हाइपोटेनस 5K है, परपेंडिकुलर 3K है और बेस हमारा 4K है, साइन है हमारे पास बेटा पहले से था, हमें अदर्स टी रेशियोज चाहिए, क्या चाहिए बेटा हमें, नाउ वी हैव टू फाइंड आउट अदर टी रेशियोज। तो अदर टी रेशियोज के लिए क्या चाहिए आपको, वो रेशियोज लर्न होने चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं कॉस ऑफ ए, क्या होता है कॉस ऑफ ए, बेस अपॉन हाइपोटेनस, टेन ऑफ ए क्या होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, कॉट ऑफ ए क्या होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, सेक ऑफ ए क्या होता है हाइपोटेनस अपॉन बेस, कॉसेक ऑफ ए क्या होता है हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। ठीक, अब आप फिगर पे जाइए, सारी वैल्यूज पुट करिए, बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस आपका 4K है, हाइपोटेनस 5K है, देन कॉस ए इज व्हाट 4/5, देन टेंजेंट ऑफ ए परपेंडिकुलर अपॉन बेस, टेन ए 3K है, बेस आपका 4K है, देन इट्स अ 3/4, कॉट ऑफ ए बेस अपॉन परपेंडिकुलर 4K अपॉन 3K, देन वी गेट 4/3, सेक ऑफ ए हाइपोटेनस अपॉन बेस 5K अपॉन 4K, इट्स अ 5/4, कॉसेक ए हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर 5K अपॉन 3K, वी गेट 5/3। या बाकी आप बाकी दो रेशियोज निकाल के जो हमने रिलेशनशिप पढ़ी है वी जस्ट पहले उसका यूज करके भी आप बाकी रेशियोज को निकाल सकते थे। देन लुक व्हाट वी सी दैट, क्या देखा बेटा हमने कि हमने अभी प्रॉब्लम देखी कि हाउ कैन यू फाइंड आउट अदर्स टी रेशियोज व्हेन वी हैव गिवन अ व्हाट, व्हेन वी हैव गिवन अ वन ऑफ द टी रेशियोज, देयर हमारे पास एक टी रेशियोज दिया हुआ है तो हम अदर टी रेशियोज को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है बेटा, अगर कोई डाउट्स होगी देन प्लीज ऑनलाइन क्लास में हमसे फिर पूछ लीजिएगा आप, और ऐसे रिलेटेड क्वेश्चंस को आप लगाइएगा। ठीक, कॉस ए 4/5, टेन ए 3/4, कॉट ए 4/3, सेक ए 5/4 एंड कॉस ए के 5/3, वी गेट ऑल टी रेशियो देयर, जो हमारे पास एक साइन दे रखा था। ठीक बेटा, तो एक बेसिक क्वेश्चन लगा लिया, लेट्स टेक अनदर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वी हैव इन ट्रायंगल PQR, एंगल Q इज 90 डिग्री,
इन ट्राइंगल पी क्यू आर एंगल क्यू इज 90 डिग्री, ठीक है, क्यू पे 90 डिग्री बना लिया। इफ पी क्यू इज इक्वल टू 4 एंड क्यू आर इक्वल टू 3 सेंटीमीटर देन फाइंड साइन आर कॉस आर देन फाइंड साइन आर कॉस आर कॉट आर टेन पी सेक पी एंड कॉसेक पी। इज देयर एनी रिलेशनशिप बिटवीन द वैल्यूज ऑफ टेन पी एंड कॉट आर? Ask about a relationship in the 10P and cot R. Thus find the value of 10P minus cot R. ठीक है बेटा, अभी हमने दूसरा बेसिक क्वेश्चन लिया। वी हैव अ राइट एंगल ट्राइंगल पी क्यू आर, इट्स अ राइट एंगल एट क्यू, जो कि राइट एंगल है क्यू पे। देन वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ साइन आर कॉस आर कॉट आर 10p, sec p and cosec p. Then we have to find out if is there is any relationship between this 10p and cot r. And then if yes, then what is the value of 10p minus cot r? So, we have to find the values of these values. Okay, son? Now, let's see. Now, we have triangle PQR, right angle triangle here. In triangle PQR, we have perpendicular 4, our base 3, हाइपोटेनस नहीं पता बेटा। तो पहले बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम हाइपोटेनस निकाल लेंगे। इट्स 4 स्क्वायर के प्लस 3 स्क्वायर के को सॉल्व करके 4 3, यानी यहाँ पे जितने साइड दे रखा है तो 4 स्क्वायर 3 स्क्वायर 16 प्लस 9 25 5, ठीक। यहाँ पे के नहीं लेंगे क्योंकि उन्होंने डायरेक्टली फिगर में दे रखा था 4 3, ठीक बेटा। तो हमारे पास पी आर आ गया 5 सेंटीमीटर। अब हमें साइन ऑफ आर की वैल्यू निकालनी है। साइन ऑफ आर, अब इस आर के रिस्पेक्ट में साइन आर क्या होता है बेटा? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, मीन्स पी क्यू अपॉन क्यू आर। पी क्यू अपॉन क्यू आर, पी क्यू की वैल्यू क्या है? 4। आर की वैल्यू, क्यू आर की वैल्यू 3, ठीक है। कॉस ऑफ आर, कॉस ऑफ आर क्या होता है बेटा? बेस अपॉन हाइपोटेनस। साइन में हमने कुछ उल्टा लिख दिया, साइन क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तुम्हारा क्या होगा? पी क्यू अपॉन पी आर मीन्स 4 अपॉन 5। कॉस आर क्या होता है बेटा? बेस अपॉन हाइपोटेनस मीन्स क्यू आर अपॉन पी आर 3 अपॉन 5। कॉट आर क्या होता है बेटा? बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट 10p। अब 10p के रेस्पेक्ट में जाएंगे, दिस इज आवर p, इसके रेस्पेक्ट में ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, तो 10p क्या हो जाएगा? qr अपॉन pq, देन व्हाट वी गेट? qr की वैल्यू क्या बेटा? 3, बेस क्या है? 4, ठीक। वी हैव टू ऑल्सो फाइंड आउट sec ऑफ p, sec क्या होता है बेटा? sec हाइपोटेनस अपॉन बेस, पी आर आवर हाइपोटेनस, बेस इज आवर क्यू आर, देन वी हैव 5/3, देन लास्टली वी हैव फाइंड आउट cosec ऑफ p। क्या होता है cosec ऑफ p? हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, पी आर अपॉन पी क्यू 5/4। Look, we get all the t ratios, what we have to be find out there. हमने सारे ratios निकाल लिए बेटा। Sin r, cos r, cot r, tan p, sec p, cosec p की वैल्यू निकाल ली। Then next question था कि what is the relationship between tan p and cot r? Then what we see that this is our tan p and cot r. Tan p is equal to cot r. Then it's asked about there what is the value of tan p minus cot r? And 10p minus cot r equal to 0. The relationship between this arithmetic ratio is that 10p minus cot r equal to
जीरो। तो ये हमारा दूसरा बेसिक क्वेश्चन था बेटा, इसको हमने देखा। ठीक है, अगेन इट्स बेस्ड ऑन आवर व्हाट, इट्स बेस्ड ऑन आवर बेसिक्स कॉन्सेप्ट ऑफ आवर टी रेशियो देयर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट व्हाट वी हैव, इफ 15 cot इज इक्वल टू 8, क्या दिया हुआ है? नाउ वी हैव गिवन 15 cot इज इक्वल टू 8, इफ वी हैव 15 cot इज इक्वल टू 8 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ sin a एंड sec a, sin a एंड sec of a, हमें sin a और sec a की वैल्यू को फाइंड आउट करना है जब हमारे पास 15 cot a इक्वल टू 8 है। अगेन अगर आप ध्यान से देखें तो इस सिंपल सा अपना एक बेसिक क्वेश्चन ही है। मैंने यहाँ से आप क्या है, आपके पास गिवन है, यहाँ से आप cot a की वैल्यू निकाल सकते हैं 8/15। ठीक, अब आपको क्या हो गया, आपको कोई भी, मैंने कहा अगर आपको एक कोई भी एक टी रेशियो ट्रिग्नोमेट्रिक टी रेशियो दे रखी है देन आप बाकी अदर्स टी रेशियोज को क्या कर सकते हैं बेटा, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमारे पास cot a की वैल्यू क्या आ गई, 8/15 है हमारे पास। वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ sin a इनटू सॉरी sin a एंड sec a। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे sin a sec a की वैल्यू बेटा, कैसे फाइंड आउट करेंगे? अभी हमने आप जस्ट पहले डिस्कस किया था कैसे वैल्यू मिलेगी। कोई भी एक टी रेशियो दिया हुआ है तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फॉर्म अ राइट एंगल ट्रायंगल। इट्स एंगल ए, ए यहाँ रखा, बी को राइट एंगल बना दीजिए, cot ऑफ ए, cot ए क्या होता है, cot बेस टू द परपेंडिकुलर। तो रेशियो दे रखा है तो बेस को 8 के लेना होगा, परपेंडिकुलर को 15 के। अभी फिर हमने क्या कहा था कि जब रेशियो दिया रहेगा तो हमें एक अननोन साइड को निकालना पड़ेगा बाय यूजिंग, कैसे निकालते हैं, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। ए सी इक्वल टू ठीक सॉरी सर 225 ठीक है, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम वी गेट द वैल्यू ऑफ ए सी, क्या मिली ए सी की वैल्यू, इट्स 17 के। अब हमारे पास बेटा ए सी भी आ गई, देन वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ साइन के इंटू sec के, साइन क्या होता है, साइन ए के रेस्पेक्टिव में साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, देन बी सी अपॉन ए सी, क्या है बी सी की वैल्यू 15 के, ए सी की वैल्यू क्या है अभी हम लोगों ने फाइंड आउट किया है 17 के, देन वी गेट साइन इज वॉट 15/17। अब हमें फाइंड आउट करना है क्या बेटा, sec ऑफ a, क्या फाइंड आउट करना है, sec ऑफ a, अगेन बेसिस पे जाओ, क्या होता है हमारा sec ऑफ a, cos से क्या, sec क्या है, रेसिप्रोकल है, cos क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो sec क्या हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन बेस, क्या है हमारा हाइपोटेनस यहाँ पे ए सी, बेस क्या है ए बी, क्या ए सी की वैल्यू बेटा, फिर से हाइपोटेनस लिखा ए सी अपॉन बेस ए बी, ओके कोई दिक्कत नहीं, सॉरी फॉर इट, ए सी की वैल्यू क्या है 17 के, ए बी की वैल्यू क्या है 8 के, देन वी गेट 17/8। नाउ वी गेट द वैल्यूज ऑफ साइन ए एज वेल एज sec a, sin a इज वॉट 15/17, sec a इज वॉट 17/8। ठीक है, फिर से देखते हैं रिवाइज करते हैं इस क्वेश्चन को, क्या था हमारे पास 15 cot a इक्वल टू 8 दिया था, हमने क्या कर लिया cot a की वैल्यू निकाल ली 8/15, हमारे पास एक टी रेशियोज मिल गया बेटा, क्या करते हैं फिर एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म करते हैं, रेशियोज को ले लिया, cot था मीन्स आपका बेस टू द परपेंडिकुलर वैल्यू पुट कर दी, तीसरी अननोन वैल्यूज निकाल ली बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम,
एंड साइन है सेके की वैल्यू निकालनी, ठीक है। देन थैंक्स टू ऑल, ऐसे सिमिलर क्वेश्चंस को घर पर बैठ के प्रैक्टिस करिएगा।